काफ़ी टाइम से सोच रहा था वीडियो बनाने का, सारा सेल वगैरह आ गया तो टाइम नहीं मिला बनाने का। अच्छा, भाई के पास लीजन नहीं है, लीजन गया वापस। पूछोगे हो कैसे? शॉर्ट में बताता हूँ। 3 बार मदरबोर्ड चेंज हुआ, तीनों बार मदरबोर्ड में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम था। चौथी बार मैंने कॉल किया, बोला या तो पूरा मशीन रिप्लेस करो या रिफंड दो, तो उन्होंने रिफंड कर दिया। यह हो गया शॉर्ट में। अब चलते हैं लॉन्ग में। शुरू शुरू में याद होगा मैंने दिखाया था, वीडियो बनाया था उस समय जब पहली बार घर पे टेक्नीशियन आया था। नहीं, धुआं धुआं हो गया था रूम में, फैन में बहुत ज़्यादा गंदा घुस गया था। और फिर ये क्या कहते हैं उसको, थर्मल थ्रॉटलिंग होने लगा था, तगड़ा थर्मल थ्रॉटलिंग होने लगा था। तो कब की बात है ये? पहले की बात है। अरे चैनल ही गलत है। रुक जाओ, सब्र करो। शॉर्ट में बता दिया है कहानी, अब जो बैठे हो गप सुनो। आए हो गप सुनने के लिए, तो सुनो, पूरा गप सुनो। किधर गया किधर गया? एक्चुअली टाइमलाइन थोड़ा लाइन पे लाना चाह रहा हूँ, इसलिए देख रहा हूँ कि अब तो मुझे याद भी नहीं है कब क्या हुआ नहीं है। इसी जगह कहीं था, इसी जगह कहीं था, इसी जगह कहीं था। ये रहा ना, ये रहा ना। इस वीडियो में बताया था ना कि क्या हुआ था। थर्मल थ्रॉटलिंग हो रहा था, बेसिकली पंखा में गंदा चला गया था। कायदे से हमको खोल के खुद से साफ कर लेना चाहिए था, हम अलसा गए, हम सोचे हो छोड़ाने दो किसी और को। रूम में हवन हुआ था, इसलिए हुआ था। तो उन्होंने मदरबोर्ड कर दिया रिप्लेस। जैसे मदरबोर्ड रिप्लेस किया फर्स्ट टाइम, तो उसमें जीपीयू आर्टिफैक्टिक का इशू आने लगा। ठीक है। डिटेल्स, डिटेल्स, डेट से सॉर्ट, उल्टा करो। चल, ये नहीं, ये क्या है भाई? तो अपडेट ये विंडोज़। हाँ, जब भी कोई प्रॉब्लम होता था मैं पूरा विंडोज़ ही फॉर्मेट मार देता था। फर्स्ट टाइम मदरबोर्ड रिप्लेस हुआ था तो अंदर ये ना इनवैलिड दिखाने लगा मदरबोर्ड। तो मैंने पूछा ये क्या है, तो ये कोई इशू नहीं था। बोला क्या कि जब भी सर मदरबोर्ड रिप्लेस होता है तो इनवैलिड ही दिखाता है। तो मैं बोला चलो कोई बात, तुम बोल रहे हो तो ठीक है। ये था हॉरिबल आर्टिफैक्टिंग इशू। टाइम ये देख रहा हूँ, ब्लू ग्रीन ब्लू ग्रीन अजीब तरीके से। मैंने अच्छा, मैंने ये डाला तो था पोस्ट इसका, इंस्टाग्राम पे डाला था। कुछ देर में बहुत गंदा होने लगा, देखो। तो मतलब जैसे जीपीयू पे थोड़ा सा लोड पड़ता था ना, वो दम छोड़ देता था, सीधी सी बात। तो होता क्या था गेम वगैरह में, ड्राइवर वगैरह में कुछ इशू नहीं था। फिर विंडोज़ अपडेट किया, बायोस अपडेट किया, 75 बार 75 चीज़ें की। कई बार तो पूरा ऐसे अटक जाता था, जैसे ये दिख रहा, पूरा का पूरा अटक गया, कुछ नहीं हो रहा है। तो ये था सेकेंड मदरबोर्ड में, बहुत ज़्यादा ये इशू था। और सी एस गो खेलते खेलते पूरा मैप ही गायब हो जाता था। कभी कभी। स्कोर वगैरह तो ठीक था। ये वही चीज़ है। तो बेसिकली ये ग्राफिक्स कार्ड का बहुत हॉरिबल इशू था। ये लैपटॉप में ही रिकॉर्ड हुआ था। मतलब लैपटॉप ऐसा नहीं था पूरा बंद हो, लैपटॉप चल काम करता था। जैसे जीपीयू से लोड हटाते थे फिर सही करने लगता था काम। ये देखो धीरे धीरे करके बढ़ेगा। ये देखो देखो क्या हाल हो गया, बंद हो जाता था कुछ देर के बाद। ठीक है, सी एस गो क्रैश कर जाता था। तो ये था सेकेंड मदरबोर्ड, पता था कि हॉरिबल इशू है तो मैंने ऑलरेडी लिख दिया। उसके बाद नया मदरबोर्ड आया, सॉरी सॉरी करना इसको। उसके बाद आया नया मदरबोर्ड, ये सब एक ही टाइम का, ये रहा। उसके बाद आया 13/11। मेरे ख्याल से उसका नहीं है वीडियो, तो सारे वही वीडियो। अच्छा, नया मदरबोर्ड, नया मदरबोर्ड है ही नहीं कुछ दिखाने वाला वैसा। नया मदरबोर्ड में वाईफाई नहीं काम कर रहा था, है ना। पीसीआई एक्सप्रेस फॉल्टी था। अगर खाली वाईफाई नहीं चल रहा होता, आ रहा होता जा रहा होता तो एक बात था, लेकिन लेनोवो का मैंने खुद ही डायग्नोस्टिक रिपोर्ट चलाया था, तो उसमें दिखा रहा था कि ये किधर गया यार, अच्छा नहीं है मेरे पास, यहाँ नहीं। ठीक है, तो उसमें बेसिकली दिखा रहा था कि कि आपका वाईफाई नहीं चल रहा है। ठीक है ना, पीसीआई एक्सप्रेस में इश्यू है, आपका वाईफाई नहीं चल रहा। उसके बाद फिर तीसरा वाला मदरबोर्ड आया, और ये वाला मदरबोर्ड तो एकदम
कोई परफॉर्मेंस ही नहीं दे रहा था, एकदम हद बेकार चल रहा था, ऐसा लग रहा था। अ, अच्छा नहीं, तीसरे के बाद हाँ फॉल्टी बता रहा था और परफॉर्मेंस ही रहा। जीपी का स्कोर 900 आ रहा था, जहाँ पे 5400 करीब आ रहा था पहले का। ठीक है ना। तो मेरा दिमाग ख़राब हो गया, 3 बार ऐसा चीज़ हुआ। इससे पहले आगे बढ़ो, मैंने बाकी लोगों से डिस्कस किया जिसके पास ये पर्टिकुलर लैपटॉप था, ये पर्टिकुलर मॉडल था। सब किसी को ऐसा कोई इशू नहीं हुआ है। मैं ही हूँ मतलब पिछले जन्म में बहुत पाप किया था, इस जन्म में भुगत रहा। मैंने बोल दिया कि भाई देखो 2 महीने से बकचोदी चल रही है तुम्हारी, हम गेम नहीं खेल पा रहे हैं। हमने नया मदरबोर्ड का इशू कर दिया है, रेस बता दिया मैंने 3 कि अब ये बता रहा है। फिर मैंने बोला कि जीपीयू कितना कम क्यों चल रहा है। वहाँ कीबोर्ड का लाइट भी नहीं ऑन हो रहा था, मैंने बोला ये भी स्लाइट इशू। हाँ तो ये फिर मैंने बता दिया कि ऑलरेडी मैंने सब बकचोदी, जितना बकचोदी तुम करने वाले सब कर दिया। फिर मैंने बोला कि अगस्त से लेकर सितंबर अक्टूबर 2 महीने से मेरा दिमाग खराब हो गया, क्या बकचोदी है, ये तीसरी बार हो रहा है और मेरा दिमाग हो गया है खराब। ठीक है ना, इसको एस्केलेट करो। फॉल्टी मदरबोर्ड मेरे को मत भेजना दोबारा, बहुत मारूंगा। मन तो क्या मारने का, मेरे फॉल्टी मदरबोर्ड नहीं भेजना। ठीक है ना। या तो सिस्टम अच्छा, तो इसके बाद जो बात हुई ना वो मैंने कॉल पे बताया था एक्चुअली। अब इसके बाद जो डिस्कशन हुआ था वो एक्चुअली कॉल पे था, वो इस पे नहीं था। इसमें कोई पर्सनल डिटेल नहीं है ना, फिर मेरे को डिलीट करना पड़ेगा वीडियो नहीं पूरा। ये रहा कि मैं एडिट नहीं करता, मैं वीडियो ही नहीं बनाता हूँ काट कूट के। अच्छा, तो मेरा हो गया माथा खराब कि, तो मैंने फ़ोन पे बोल दिया था। अच्छा, फ़ोन किया था, मैंने बोला एक बात बताओ कि ये क्या बकचोदी है, ये मदरबोर्ड भेज रहे हो, एक भी ढंग का नहीं भेज रहे हो, ऐसा नहीं चलेगा। तो मैंने फ़ोन पे बोल दिया या तो मदरबोर्ड, या तो लैपटॉप पूरा नया चेंज करो, या पूरा रिफंड करो। ये बकचोदी मैं नहीं सह सकता, और क्या आगे फिर मैं मदरबोर्ड चेंज करो, साला खाली बैठा है मैं घर पे। तो सुन लिया उसने, ठीक है उसने बोल दिया। मुझे पता नहीं क्या हुआ, मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा था फिर मदरबोर्ड ही चेंज करेंगे, लेकिन पता नहीं किसी न किसी हायर अप में किसी न किसी ने सुना होगा। मैं तो एक ही लेनोवो सर्विसेज जो भी ईमेल आईडी उसी को मेल करता था। तो मेरे को ये डी अच्छा दिखा तो रहा था, डीओए सर्टिफिकेट आ गया। डीओए कहता है डेड ऑन अराइवल सर्टिफिकेट, है ना, डिफरेंट इज़ बेटर नहीं, वो डीआईबी हुआ। तो ये है बेसिकली लैपटॉप आपका जब जाने के बाद आ जाएगी तो ये डीओए सर्टिफिकेट आता है। बहुत जगह तुमने देखा होगा, ये अमेजन वगैरह पे लिखा होता है डीओए सर्टिफिकेट, डीओ सर्टिफिकेट। डीओ सर्टिफिकेट हुआ असाइन, और इन सब चीज़ में महीना महीना लग जाता था, 1 महीना लग रहा है डीओ सर्टिफिकेट आके जाने में, 1 महीना लग रहा है इसमें। मेरे साथ इशू क्या हो गया कि लैपटॉप का डब्बा यहाँ पे नहीं है, मैं दिल्ली आ गया ना, लैपटॉप डब्बा घर पे है। तो उन्होंने बोला क्या कि आप एक काम करो, उन्होंने बोला कि या तो, बोला 300 रुपये दे के ये लैपटॉप का डब्बा मार्केट से ख़रीद लो और आप डाल दो। मैंने बोला वो उतनी बकचोदी में नहीं करनी, मेरे पास जो पड़ा है उसमें ले जाओ। तो मैंने डब्बे का फ़ोटो भेज दिया, मार्वल वाला जो अपना एसर वाला लैपटॉप था, डब्बे का फ़ोटो भेज दिया कि भाई देखो मैं इसमें दूंगा, पागल नहीं हूँ मैं। और लैपटॉप बैग घर पे रह गया, लैपटॉप बैग भी वहाँ पे था। मतलब कि लैपटॉप बैग वहाँ घर से बिहार से पिकअप कराओ, यहाँ से लैपटॉप पिकअप कराओ। मैं मेल कर दिया तो उसने बोला कोई बात नहीं हो जाएगा। टाइम लगा थोड़ा, वहाँ से लैपटॉप बैग पिकअप हो गया, यहाँ पे सर्विस सेंटर वाला है, उसने लैपटॉप को पैक चारों तरफ से सब कुछ बंद बंद करके एकदम अंदर डाल दिया कि भाई आपका कुछ नहीं है। मैंने अंदर डालने से पहले पूरा फॉर्मेट क्लीन कर दिया एक बार लास्ट, और ये डब्बा में ऐसे करके डब्बे में डाल के रख दिया। ठीक है, इस तरह करके चला गया। ये है पीओ नंबर, एसओ नंबर। जो लोग काम करते हो ना प्रोडक्ट में उनको पता होगा, प्रोडक्ट ऑर्डर और एसओ का नाम सेल ऑर्डर ना, पता है, याद भी नहीं हो जाए। ठीक है, डब्बा पैक हो गया, बंदा आया लेके चला गया, कोई कन्फर्मेशन वगैरह कुछ नहीं दिया। 10-15 दिन के अंदर जितना पैसा लगाए थे 68,000, 68 के 68,000 अकाउंट में आ गए, और अब हम खोज रहे हैं दूसरा लैपटॉप। और क्या जानना है तुमको, कमेंट कर बता दो। मैं सोच रहा था कि नया लैपटॉप ले लूँगा तब बताऊँगा, लेकिन लग रहा है इतना टाइम लग रहा है नया लैपटॉप लेने में, क्या बता ही दूँ। ठीक है, अपने लिए सही बता रहा हूँ, बहुत मन था डेस्कटॉप लेने का, लैपटॉप लेने का मन नहीं कर रहा, लेकिन नहीं हो पाएगा ना, जाना आना रहता है इतना जगह, कितना उसको खोल बंद करता रहूँगा लैपटॉप, डेस्कटॉप। ठीक है, अगला लैपटॉप लेना वो कहीं लेगा,
मैंने पूछा, बहुत लोगों से पूछा, जितने 20-25 लोग तो कम से कम हो गए, किसी को इशू नहीं हुआ। कितना भी कुछ इशू हुआ, पुराना भी लैपटॉप है, सबका बस फर्स्ट क्लास चलता है। मेरे साथ ही कुछ इशू हुआ, मुझे तो ऐसा अभी भी लग रहा है कि उस लैपटॉप के चार्जर में या उस पावर अडेप्टर वगैरह में कुछ होगा इशू, मुझे नहीं पता क्या है। इन्होंने खाली मदरबोर्ड चेंज किया ना, पूरा मशीन रिप्लेस कर देता है टेंशन फ्री। था चलो, अच्छा ही हुआ मैंने बिना डिस्काउंट के लिया था लैपटॉप, खाली कैशबैक पे लिया था और सट लगा था मुझे उस समय, वरना 62-65 का मिलता। अब वो आ गया, कुछ पैसे भी थे एक्स्ट्रा हाथ में, तो मैं ऐड करके अब सोच रहा हूँ 30-60 करने का, कुछ पैसे डाल के 10-15 हज़ार डाल के, भले ही आइडिया पैड क्यों ना। और 100% SSD स्क्रीन, पता नहीं क्यों, पता नहीं क्यों, लेकिन बहुत मन कर रहा है एक बार लेके देखने का। ठीक है चल।